समय ऐसा चीज है जो कितना भी तकलीफ में आप हो, आपको उस तकलीफ के साथ जीना सिखा देता है। समझना क्या? और लोग कहते हैं कि समय, वक्त जो होता है, समय जख्म को भर देता है। नहीं भरता है। समझना क्या? तकलीफ में भी जीना सिखा देता है। धीरे धीरे सीख जाइएगा, ठीक है? पड़ोस तक वालों को पता चले कि भैया इसके माँ बाप को अगर कुछ भी उंगली उठाए तो छोड़ने वाला आदमी नहीं। समझ आ गया?